दुनिया की पहचान है औरत, हर घर की शान है औरत, बेटी बहन माँ और पत्नी बनकर घर घर की शान है औरत। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, मैं हूँ आपके साथ जसलीन कौर, जेके न्यूज़ पॉइंट में आप सबका स्वागत है। आज यानी कि 8 मार्च, हर साल 8 मार्च को इंटरनेशनल वुमेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है, तो इसी मकसद के साथ आज मैं आपको एक ऐसी स्ट्रांग वुमन के साथ मुलाकात करवाने जा रही हूँ जिनका नाम है अनीसा नाबी, केएस ऑफिसर है और प्रेजेंटली स्टेट टैक्स ऑफिसर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अनीसा नाबी जी, वेलकम टू जेके न्यूज़ पॉइंट। थैंक यू सो मच। और जिस तरह इस बार का थीम है बैलेंस फॉर द बेटर, तो मैं जानना चाहूँगी आप उसको किस तरीके से लेंगी, बैलेंस फॉर द बेटर। देखिए, सिंस वी हैव मेट ऑन द ईव ऑफ द इंटरनेशनल वुमेंस डे, तो अगर हम एक ऑल ओवर वर्ल्ड के लेवल पे बात करें, वी टॉक अबाउट बैलेंस। आई मीन, नेचर हैज़ क्रिएटेड अ मैन एंड अ वुमन टू मेंटेन अ बैलेंस। इसी बैलेंस को एक सोसाइटी में हमें मेंटेन करना है। सो talking about on International Women's Day, balance for the better for me is about gender equality. It is about understanding the role of the woman in the society and giving her the freedom to perceive, to pursue the opportunities that are available to her or without any restrictions and limitations. I mean, we have come so far, bahut aage aa chuke hain hum. Agar hum 10 saal pehle dekhen, 10-20 saal pehle dekhen, women kahan thi aur aaj kahan hai, so obviously society mein bahut change aaya hai and this change is for the better. I mean, agar ek proper balance maintain ho, ek agar hum gender equality maintain kare, for me that is balance for the better. मैं चाहूँगी आप अपने दर्शकों को अपने इस थोड़े सफ़र के बारे में बताएं, किस तरह आप इस मुकाम तक आज पहुँची। देखें, अभी तो प्रेजेंटली आई एम पोस्टेड एज अ स्टेट टैक्स ऑफिसर इन स्टेट टैक्सेस डिपार्टमेंट। बिफोर दैट आई हैव परस्यूड इंजीनियरिंग एंड देन आई हैव डन माय एमबीए। आई मीन, मेरे लिए भी ये सफ़र इतना आसान नहीं था, बिकॉज इमिडिएटली आफ्टर माई इंजीनियरिंग आई गॉट मैरिड। सो while doing my MBA, वो सारा, I mean, it is not that easy, like you are maintaining, you have to see to your family as well, और आपने अपनी education भी pursue करनी है, but I think थोड़ी determination की ज़रूरत होती है. When we say it is not easy, that doesn't mean it is not possible. उसके बाद like after having my daughter, I started the preparation for KS. I qualified KS in 2012. And it has been 6 years now. Before that, I was working with a private firm also. So it was like maintaining a family and as well as your education, as well as work together. Sab kuch saath chalana pada and theek hai, safar thoda mushkil tha, but we learn a lot. Jis tarah ek kehte hain, ek aurat ko bahut kuch sacrifice karna padta hai, already shaadi hoti hai, ghar chhod kar aati hai, aur aage kitne challenges hote hain, to क्या वो शेयर करना चाहेंगी, जिस तरह हर एक लाइफ की एक स्टेज पे जो है एक औरत को जो है सैक्रिफाइसेस करने पड़ते हैं। देखिए, सैक्रिफाइस वी कैन परसीव इट इन अ डिफरेंट सेंस। आई मीन, जैसे एक वर्किंग वुमन है, डेफिनेटली आप कुछ चीज़ें सैक्रिफाइस करती हैं। मी एज अ वर्किंग वुमन, मे बी आई एम नॉट एबल टू गिव दैट मच टाइम टू माई किड्स जो एक हाउस वाइफ दे सकती है, बट दैट डजंट मीन आई एम लेस। आई मीन, when I reach home, I try to give maximum time to my kids. It is about maintaining a balance, a work-life balance. Definitely, agar hum challenges ki baat karein, if we talk about our male counterparts, they are able to give more time. They can effort to work beyond office hours. It is not that we cannot effort to, but the thing is, since we have more roles to play. Humne ye samajhna bahut zaruri hai ki ek women pe work ke alawa aur bhi zimmedariyan hain, aur is zimmedariyon ko samajhna hai. I mean, a cooperation, a support from different people is required, be it your family, be it your office, and if you give an opportunity to a woman, she is no less, she can perform these roles. I really feel proud to be a woman. I really feel proud of myself jab mujhe aisa lagta hai I am looking after office, fir ghar jaake, aur we are into 24 hours job. To theek hai, ek thoda sa support, thodi ek better understanding chahiye from the people who work with us, हम जिनके साथ रहते हैं, एंड इट इज़ मैनेजेबल, इतना मुश्किल नहीं है। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो करना है वी हैव टू डू इट आवरसेल्व्स। आई मीन, डिटर्मिनेशन, सेल्फ कॉन्फिडेंस, खुद पे वो एक एडेड बर्डन लेने की एक वो जज्बा हम में होना ज़रूरी है, वो है तो वी कैन मैनेज अलॉट। सो बीइंग अ मदर एंड काम वर्किंग वुमन, तो कितने चैलेंजेस रोज के फेस करने पड़ते हैं? Definitely. And how you balance it? Yes, starting up day start से अगर day end तक बोलेंगे तो it is challenging. It is not, I can't say that it is that easy. Like, I mean, even going to office on time is itself a challenge. Yeah. Because I have a toddler at home, तो office जाने से लेकर आप घर जब पहुँच रहे हैं उसके बाद से भी आपकी जो एक नया role start होता है, it is challenging. But
at the end you have to manage. I mean, at the end, what gives me satisfaction is ki we are working for our family also. I mean, as a woman, first of all, I'm an individual. Meri kuch apni aspirations hai. Definitely, a woman also has to contribute in a society. Ab jab we talk about a working woman, when she's going out, she is working. So she is definitely contributing. Contributing. At a larger level, agar hum baat kare. Because if I am working, it is more of an exposure. I am able to take better decisions. And that will definitely help my kids in a longer run. I mean, I perceive that a working woman who is exposed to so many things, she can become a better mother. No doubt we are not able to give that much time to our kids, but we can easily compensate but by giving the quality time. Whatever time we are spending with our kids, wo kis quality ka hai? Because when I'm going out, I'm learning so many things. I'm learning about a society. I'm learning what challenges as in the world we face. So we are able to deliver that to our kids. Timing ka thoda issue rehta hai, but then after all, a woman has to realize ki if she's performing so many roles, if she's going out, that is also contributing in this way or that way to her family. So according to you, what is women empowerment? How will you take it as? For me, women empowerment is a freedom to a woman to take her own decisions. Agar hum empowerment ki baat kare, not about only a woman, koi bhi person. A person is empowered if he or she can access the opportunities without any restrictions and limitations. For me, women empowerment is that you give a freedom to a woman. She should be able to take decide for herself. And wo women empowerment, it starts with the women only. It is we who have to take a decision. It is we who have to believe in ourselves. I mean, unless and until we believe in ourselves, we should be clear what we want in our life. And then the thing is that the people around us, if we talk about empowerment, the people around us have to understand and they have to give a freedom to a woman so that she can decide for herself. She can take decisions on her own. And for that, I mean, it can be achieved only if we raise the standard. Raise the standard in terms of literacy and education of a woman. That is very important. There should be no bias in terms of education given to a boy and a girl in a family. कहते हैं औरत तभी एक शक्तिकरण हो पाती है जब उसको तालीम दी जाए तो व्हाट डू यू थिंक एजुकेशन इज हाउ मच इंपॉर्टेंट दैट इज व्हाट आई सेड एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट आई मीन अनलेस एंड अंटिल अगर आप एक लड़की को महरूम रखेंगे एजुकेशन से वो क्या सीखेगी देयर इज अ सेइंग दैट द हैंड्स हु शेक द हैंड्स दैट शेक द क्रैडल आर द हैंड्स दैट शेप द सिविलाइजेशन सो एंड दोज हैंड्स दे कैन बिकम दे विल बी एबल टू शेप द सिविलाइजेशन ओनली इफ देर इज एजुकेशन आई मीन दैट इज वाई आई सेड कि हमें कोई बायसनेस नहीं करनी चाहिए बिकॉज इवन टूडे वी कैन सी इन सर्टन पार्ट्स इन आर स्टेट ओनली अगर हम इंडिया लेवल पर अभी भी बहुत घरों में देर इज अ बायसनेस इन टर्म्स ऑफ पीपल हु कैन नॉट एफर्ड एजुकेशन Yeah. Some families, they say they cannot afford to give education financially to both to a male child and a female child. And they choose a male child. Why? I mean, why? So that perception has to change. Wo perception change hona hai ki nahi, if we are having any financial limitations, to why only for a girl child? Why not for a male child? Wo perception change hona zaruri hai. And it is very important for a female child to get educated. हम जिस तरह ग्रीप करके अगर लड़की की बात करें फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती है एजुकेशन की तो इस चीज़ को किस तरह हम टैकल कर सकते हैं एक अमीर घर की लड़की MBA कर जाएगी कहीं ना कहीं एक मुकाम तक पहुँच जाएगी पर जो गरीब घर के स्लम एरियाज की बात करें सारी लड़कियाँ उन लोगों को एजुकेशन नहीं मिल पाती तो उस चीज़ को हम किस तरह टैकल करें डेफिनेटली अभी हम कुछ स्कीम्स की भी बात करते हैं गवर्नमेंट ने भी एक रोल प्ले करना है देयर आर ऑलरेडी नंबर ऑफ स्कीम्स फॉर अ गर्ल चाइल्ड ऐसा नहीं है कि कुछ हुआ नहीं है स्टिल अभी अब आजकल इतने सारे प्रोग्राम्स दे आर बीइंग स्टार्टेड फॉर अ गर्ल चाइल्ड सो मेनी स्कीम्स हैव कम फॉर द सेविंग्स ऑफ द गर्ल चाइल्ड हाँ इवन गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग जो कि आई थिंक इज नॉट एट दैट लेवल उसमें बहुत इजाफा करने की ज़रूरत है डेफिनेटली गवर्नमेंट एंड डिफरेंट सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी इफ वी टॉक अबाउट NGOs दे हैव टू कम फॉरवर्ड सोसाइटी हैज़ टू कम फॉरवर्ड सोसाइटी एंड गवर्नमेंट बोथ दे हैव टू कम फॉरवर्ड गवर्नमेंट विद सम गुड स्कीम्स सम स्कीम्स दैट कैन फाइनेंशियली हेल्प सच फैमिलीज एंड सोसाइटी कैन ऑल्सो कॉन्ट्रीब्यूट इट इज़ नॉट दैट इवन यू एंड मी कैन कॉन्ट्रीब्यूट सो दैट वेज दैट हेल्प इज़ टू बी प्रोवाइडेड टू द फैमिलीज जो नहीं अफोर्ड कर पाते हैं और अगर एक लिबर्टी की बात की जाए जिस तरह मैरिज से पहले पेरेंट्स सपोर्ट करते हैं कहीं ना कहीं उसके बाद अगर जब शादी हो जाती है इन लॉज में जाते हैं तो वहाँ पे भी कितनी सपोर्ट क्या उस लड़की को उतनी लिबर्टी मिल पाती है उस फैमिली में
देखिए, आई बिलीव दैट टाइम्स हैव चेंज्ड. आई मीन इफ अ वुमन वॉन्ट्स टू डू समथिंग, सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कम्युनिकेशन. आप कम्युनिकेट करें, यू कम्युनिकेट योर डिज़ायर, योर एम्बिशंस टू योर फैमिली, बी इट योर हस्बैंड, बी इट योर इन लॉज. लाइक इवन आई, इफ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, आई क्वालिफाइड के एस आफ्टर मैरिज. आई प्रिपेयर्ड बींग विद माई इन लॉज. आई मीन एक सबसे बड़ी बात एक डिटर्मिनेशन इन इन अ वुमन. इफ शी वॉन्ट्स टू डू, यू कम्युनिकेट. देन सेकेंडरी सपोर्ट, डेफिनेटली सपोर्ट चाहिए. आप सपोर्ट करें, आप सपोर्ट करें. इफ़ शी इज़ हैविंग दैट केपेबिलिटी, वो पोटेंशियल है, सो एनकरेज हर. ये मैसेज सोसाइटी को देना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली टू दी इफ यू टॉक अबाउट इन लॉज या पेरेंट्स, आई मीन बोथ द फैमिलीज, कि आप सपोर्ट करें, यू गिव हर द फ्रीडम. बहुत सारी ऐसी फैमिलीज हैं जहाँ लड़कियों के अंदर वो डिज़ायर होता है और इवन डिग्रीज होती है, बट मैरिज के बाद जिस तरह वो जॉब नहीं करती, घर वाले इन लॉज बिठा देते हैं कि नहीं घर ही संभालो, तो उन लोगों को क्या रिकमेंड, क्या एडवाइस होती है? देखिए, आई थिंक लाइक घर संभालना इज अ पार्ट ऑफ द जॉब ऑफ अ लेडी. आप इमेजिन करें, अगर आपकी घर की बहू है या बेटी है, इफ़ शी इज़ एट अ गुड पोजिशन, इफ़ शी इज़ एबल टू अचीव हर एम्बिशंस, वट काइंड ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन शी कैन बी टू योर फैमिली, वट काइंड ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन शी कैन मेक टू योर ग्रैंड चिल्ड्रन. आई मीन इफ शी इज़ एजुकेटेड एट अ गुड पोजिशन, शी कैन बी अ, आफ्टर ऑल शी इज़ द फेस ऑफ योर फैमिली. बींग द फेस ऑफ द फैमिली, शी इज़ द फेस ऑफ द सोसाइटी. तो आप उसको एम्पावर करें, आप उसको सपोर्ट करें, वो उसको आगे बढ़ने दें. दिस इज़ माई रिक्वेस्ट थ्रू दिस चैनल टू एवरीबडी. प्लीज़ प्लीज़ अंडरस्टैंड एंड आइडेंटिफाई द पोटेंशियल ऑफ अ लेडी इन योर होम, वेदर शी इज़ योर गर्ल, शी इज़ योर डॉटर और डॉटर इन लॉ. आइडेंटिफाई हर पोटेंशियल एंड गिव हर दैट फ्रीडम, बिकॉज आफ्टर ऑल वट एवर शी बिकम्स, शी इज़ अ पार्ट ऑफ योर फैमिली. हाँ, तो मैम जिस तरह की एक लड़की जब रात को काम से लेट आए और एक लड़का है, तो कहीं ना कहीं एक लड़की को बुरी नज़र से देखा जाता है या वो डाउट्स उस पर किए जाते हैं. हर कोई नहीं, पर कुछ फैमिलीज आज भी ऐसी हैं, तो उनको क्या कहना चाहिए? नहीं, अब अगर लेट नाइट की बात करें, डेफिनेटली अभी हमारी, अभी इफ़ यू टॉक अबाउट लाइक क्राइम्स भी आज ज़्यादा वुमेन के अगेंस्ट होते हैं, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट आज के टाइम में. इफ़ यू टॉक अबाउट, अब ज़माना इतना आगे आ गया है एंड स्टिल वी आर फेसिंग दीज इशूज़. तभी मैं कह रही हूँ दैट डिफरेंट सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी, दे हैव टू कम फॉरवर्ड फॉर दिस. आई मीन एक जॉइंट सपोर्ट चाहिए. एक पहले तो हमारे लॉज इतने स्ट्रिक्ट होने चाहिए, देर शुड बी अ बिग डिटरेंट. आई मीन आजकल के ज़माने में क्राइम अगेंस्ट अ वुमन, तो दिस इज़ द रीज़न वाई पेरेंट्स फील स्केर्ड. सबसे बड़ा एंड देन सेकेंडरी इज मेक योर गर्ल स्ट्रांग. Even if she comes late, I mean, that kind of support is to be provided to her. You have to make her mentally strong, physically strong. If I talk about my daughter, like I was in school, tab to ye martial arts wagera nahi sikhaye jaate the. Like taekwondo, bahut kuch aata. Yes. In today's time, even the self-defense. Yes, girl childs, they are being taught so many self-defense techniques. A woman has to be, a woman of today's time has to be strong, and we have to come out of those notions. Wo, पुराने ख्यालात से हमें बाहर आने की बहुत ज़रूरत है. और जिस तरह अगर रेप केसेस की बात की जाए, बहुत बार ऐसा हुआ कि लड़कियों पे उंगली उठाई जाती है, उनके पहनावों पर, कि उनको नहीं इस तरह की पहनने चाहिए, तो उस पर क्या कहेंगे? सी, अगर पहनावे की बात करें, मेंटालिटी लोगों की इस तरह की. यस. आई मीन अ ड्रेस अ पर्सन चूजेस अकॉर्डिंग टू हिज और हर कम्फर्ट. एग्जैक्टली. गिव अ फ्रीडम टू अ पर्सन टू चूज हिज और हर ड्रेस. इफ अ गर्ल इज वेयरिंग a dress which is appealing never means that she is more vulnerable to crime. This is a very wrong thing. This perception. Is a very wrong perception. We have to change. If a boy can wear anything from like shorts to t-shirts, a girl should also have a freedom to wear anything. That should not be the criteria, I mean, to decide the character of a girl. There is a need ki hum apne boys ko bhi ek change laye unki soch mein. They have to be taught to respect women right from the childhood. हमारे घरों से start होता है. Exactly. As a mother, ये एक mother, एक parents को ही role perform करना है. If like I am having a daughter and a son. I mean, it is my duty to, from the childhood, to make them understand that you two are equal in terms of education, in terms of that household course. They have to be brought up on a similar terms, and it is very important to make them understand that you have to respect, you have to give respect. Like a boy has to give respect to a girl has to give respect to a boy, both ways. वो mutual respect जब आएगी तभी society में एक change आएगा. Exactly. एक वुमन को कहते हैं कि टॉप तक पहुँचने के लिए, सक्सेसफुल होने के लिए कितने चैलेंजेस से गुजरना पड़ता है?
आई थिंक टाइम्स हैव चेंज्ड. अगर हम ऑफिसर्स की बात करें, इफ़ अ वुमन हैज़ टू प्रूव हरसेल्फ. आई मीन अगर एज अ लेडी हम ही अपनी वीकनेसेस को वी विल ब्रिंग फोर्थ आवर वीकनेसेस, देन वी कैन नॉट ब्लेम एनीबडी एल्स. अ वुमन हैज़ टू बी स्ट्रांग. डेफिनेटली इट इज़ चैलेंजिंग फॉर हर टू मेंटेन अ वर्क लाइफ बैलेंस, बट इफ़ शी इज़ डिटर्मिंड इन ऑफिसर्स यू हैव टू प्रूव योरसेल्फ. अगर आप इफ यू आर एबल टू accomplish the assigned tasks as good as your male counterparts, then it is not that challenging. I mean, aajkal ke zamane mein equal opportunities are being given in the offices. Times have changed. It is up to a woman only. It is for a woman to prove herself. अगर बात करें हैरेसमेंट की, बहुत सारे ऐसे ऑफिसेज वर्किंग सिनेरियोज हैं जहाँ पे इस तरह लड़कियों के साथ हैरेसमेंट होती है, तो उसको लेकर क्या बोलें? How do you handle tackle that situation? जी आजकल तो in every offices certain cells have been created, like again for sexual harassment cells have been created, जहाँ पर because it is very difficult for a lady officer or a lady official to come forward with such complaints in front of a male counterparts. But in offices certain cells have been created. ये government का initiative है, which is composed of the females only. So now that freedom of speech is there. You if anything of this sort you face in the office, you come forward, you can register your complaint. बहुत सारी ऐसी औरतें हैं जो आज भी उनके पति उन पे हाथ उठाते हैं, पर फिर भी वो बोल नहीं पाती, अपने लिए आवाज नहीं उठा पाती. आई मीन इसके लिए भी एक वुमेन को स्ट्रांग होना है. यू हैव टू कम फॉरवर्ड. जीरो टॉलरेंस. आई टॉक अबाउट जीरो टॉलरेंस अगेंस्ट सच थिंग्स. अ वुमन शुड नेवर बी टॉलरेंट टू सच थिंग्स, इवन इफ इट हैपन्स एट होम. Because your family is your guardian. If we talk about your husband, he's your guardian. If he is not able to perform his role as a guardian, then you also have to come out of your role. And nowadays you can easily approach, you can approach police, you can approach, there are commission for women, and I believe that there should be zero tolerance for such things. तो वट एडवाइस आप उन वुमेंस को देना चाहेंगी जो आपके ही सेक्टर में काम करना चाहती हैं, पर्स्यू करना चाहती हैं अपना प्रोफेशन, उसमें वट एडवाइस वुड यू लाइक टू गिव? आई वुड एडवाइस यू, पहले आप जाने वट यू वॉन्ट टू डू, वट आर योर इंटरेस्ट, वट फील्ड यू वॉन्ट टू चूज फॉर योर सेल्फ, बी इट एडमिनिस्ट्रेशन, बी इट एनी अदर फील्ड. आप अपनी केपेबिलिटी को पहचाने एंड यू ट्राई योर बेस्ट टू परस्यू योर ड्रीम्स. आई मीन डोंट कंसिडर योर सेल्फ लेस देन एनीबडी एल्स. You have that capability. You just have to identify it and you have to prove yourself and work hard to do it. Thank you. Thank you so much, ma'am, for being with us. अपना time हमें देने के लिए. Thank you so much. तो ये मेरे साथ ही केएस ऑफिसर अनीसा नाबी मेरे साथ, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के सफ़र के बारे में हमसे शेयर किया और क्या चैलेंजेस एक वुमन को फेस करने पड़ते हैं एज अ वर्किंग, और किस तरह वो जो है मल्टी टैलेंटेड होती हैं, हर तरह का रोल जो है अपनी लाइफ में निभाती हैं. तो आज के वक्त में मैं यही कहूँगी कि औरत किसी से कम नहीं है. आज के वक्त में औरत ही है जो घर भी संभालती है, काम भी करती है, और वही है जो एक फैमिली को जो है एक साथ रखती है. तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त. नमस्कार.